एक ही तरफ है? बहुत ज़्यादा दुख रहा है? जलन बहुत है। कितना दिन हुआ होके? भैया यहाँ से गई है, 1 हफ्ता से परेशान है एकदम। अमहौरी चक्कर में रहनी, बढ़ते जाते हैं। हाथों में हुआ है? ज़्यादा दाहिने तरफ है? खुजली उजली भी हो रही, खाली आग हो रही है? खुजली तो बहुत ज़्यादा। खुजली हो रही है और क्या हो रहा है? जलन होती है, दर्द भी होती है। ज़्यादा दिन में हो रहा है, ज़्यादा रात में हो रहा है? दिनों में ज़्यादा होता है। कितना, 1 हफ्ता हो गया? हाँ। खसले पे भी यहाँ दर्द होता रहा है? हाँ, रात है ना? हाँ खुराक, लेकिन बहुत खजली होती है। दर्दिया ना होती है ना? खजुराई कौन टाइम पे खुजली ज़्यादा हो रही है? जब सूत के उठत है तब बहुत ज़्यादा खुजली। और दिन भर? दिन भर हुआ था, लेकिन हल्का होता है।